कि अभी डेवलपमेंट अथॉरिटी की तरफ से कार्रवाई की जा रही है, जो कि समय समय पर एक रेगुलर कार्रवाई है, नियमानुसार कार्रवाई है। उसी के दृष्टिगत पुलिस फोर्स यहां पर एहतियातन तौर पे सुरक्षा दृष्टि की ओर से यहां पर तैनात है और यहां पर ये इंश्योर किया जा रहा है कि शांति व्यवस्था कायम रहे। माना जा रहा है कि आरोपियों की इससे संबंध है? नहीं, ये जो कार्रवाई है टोटली इंडिपेंडेंट है और ये बरेली डेवलपमेंट अथॉरिटी की तरफ से की जा रही है। यहाँ पर पुलिस यहाँ पर सुरक्षा दृष्टि से लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने के लिए